एक वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए साउंड इफेक्ट्स का बहुत बड़ा रोल होता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसे ही साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करूंगा जो हर कोई यूज करता है। जितने भी बड़े बड़े क्रिएटर हैं उनके वीडियोस में जितने भी प्रकार के साउंड इफेक्ट्स का यूज किया जाता है वो सभी आपको इस पैक के अंदर मिलने वाली है। तो उनमें से जो कुछ मोस्ट पॉपुलर है, जो आप लोग अभी सुनते आए हो, रील्स में हो या फिर किसी के वीडियोज में हो, वो सभी मैं आपको सुना देता हूँ पहले। उसके बाद आप लोगों को मैं बताऊंगा डाउनलोड कैसे करना है। तो पहले सुन लो। सो अब डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना होगा और वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा लिंक गूगल ड्राइव का, उस पर क्लिक करो और वहां से इजीली डाउनलोड कर सकते हो। बस एक बात मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ, प्लीज वीडियो को लाइक करके जाना, ठीक है, क्योंकि इसको बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगी है। जो भी ट्रेंडिंग है उसे ही मैंने दिया है, ठीक है, कोई फालतू का साउंड इफेक्ट्स मैंने नहीं दिया है। सो प्लीज आप लोग लाइक करके ही जाना और इसे डाउनलोड करके आप लोग इजिली यूज कर सकते हो। कोई कॉपीराइट वगैरह नहीं आने वाले, मैं बहुत जगह यूज करता हूँ, ठीक है। सो धन्यवाद।